तो नज़ला ज़ुकाम का बिगड़ना, टॉन्सिस की सोजिश, एलर्जी, सीने में हवा का लग जाना, सांस की नालियों में बलगम की ज़्यादती अमूमन खांसी का सबब बनती है। खांसी अगर शिद्दत इख्तियार कर जाए तो बहुत से अमराज पैदा हो जाते हैं। खांसी मुख्तलिफ किस्म की होती है। खुश्क खांसी, बलगमी खांसी, काली खांसी और दमा जैसी खांसी जो नहायत तकलीफदा होती है। कैंट नंबर 3 खांसी के इन तमाम अमराज में नहायत मौसर दवा है, जिसमें खांसी आते वक्त कह हो जाए या फिर छाती में बलगम की खड़खड़ाहट और खांसी दौरे की शक्ल में आती हो, खांसी के वक्त सीने में तकलीफ हो और दमकशी का खदशा हो। इन तमाम तकालीफ में कैंट नंबर 3 मुफीद है। कैंट नंबर 3 होम्योपैथिक अद्वियात का मुरक्कब है। ये सांस की नालियों की सोजिश, खराश को दूर करती है, जरासीम का खात्मा करती है, बलगम का अखराज करके हलक की सोजिश में भी कारामद साबित होती है। Composition